अस्सलाम वालेकुम गाइस, आप देख रहे हैं बेकार प्लेयर्स और आज हम जो है अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं पबजी के गेमिंग ट्रिगर्स की। तो बहुत ही सस्ते और बहुत ही जो ना वो बेहतरीन क्वालिटी के ये जो ट्रिगर्स हैं, अभी हम आपके सामने इनको अनबॉक्स और रिव्यू और साथ साथ आपको एक मेन चीज़ कि हम इसका जो ना वो गिव अवे भी करने वाले हैं, यानी कि एक लकी मेंबर जो इसको मैं फ्री में जो ना वो गिफ्ट देने वाला हूँ उसके घर के एड्रेस तक, यानी कि उसके घर तक उसको फ्री ये डिलीवर किया जाएगा। सो वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखिएगा ताकि आपको गिव अवे का तरीकाकार भी मिल सके। जो ना इसका अनबॉक्सिंग एक्सपीरियंस बिल्कुल सिंपल सा, मैंने इसको दराज से जो ना बाई किया था और दराज का जो पैकेट है वो मैंने उतार दिया हुआ है। उसके नीचे से सिंपल ये एक जो ना छोटी सी डब्बी निकली थी जिसके ऊपर ये जो गत्ते का एक छोटा सा जो ना वो रोल सा बना हुआ है, ठीक है, जिसके ऊपर शायद चाइनीज़ में कुछ लिखा हुआ जो मैं पढ़ नहीं सकता। उसके नीचे एक जो ना वो सिंपल सा एक बॉक्स आप देख सकते हैं, चारों साइड से जो ना बिल्कुल सिंपल सा, ठीक है। इसको मैं ओपन करता हूँ इस तरह से और इसके अंदर जो ना ट्रिगर्स मौजूद हैं। तो मैं ट्रिगर्स को बाहर निकाल लेता हूँ, इस तरह से ये पैक किए गए होते हैं और ये दो जो गेमिंग ट्रिगर हमें मिल जाते हैं जिनकी वजह से हम अपने पबजी के एक्सपीरियंस को बहुत ज़्यादा जो ना वो हाई लेवल तक लेके जा सकते हैं। सो करना कुछ नहीं है, ये जो ना वो प्लास्टिक के बने हुए, यहाँ से प्लास्टिक है और ये जो ऊपर आपको नज़र आ रही है ये स्टील है, ठीक है। सो मैं भी आपको जो मोबाइल पे लगा के और इनको यूज़ करने का तरीकाकार भी बता देता हूँ। सो मेरे पास ये मोबाइल है, ठीक है, जिस पे पबजी मैंने ऑन की हुई है। अगर आपके मोबाइल का ये कवर जो है ना थोड़ा सा यहाँ पे एज वगैरह या थोड़े से बड़े हुए हैं, यानी कि थोड़ा मोटा टाइप, तो आपने इसको उतार लेना यहाँ से, क्योंकि फिर जो ना ये सही से लगेंगे नहीं। तो सबसे पहले आपने क्या करना है कि अपने मोबाइल के जो ना आपने जाना है सेटिंग में जाने के बाद आप क्लिक करेंगे यहाँ पे कंट्रोल में आने के बाद आपने इनको कस्टमाइज़ करना है। जब हम इसको कस्टमाइज़ करेंगे तो हम जो एक ट्रिगर है ना ये वाला, यानी कि ये कौन सी साइड वाला, ये इस साइड वाला, ठीक है, ये जो ये वाला हिस्सा ना ये चीज़ बाहर को रखनी है, ठीक है, अंदर को इस तरह से नहीं रखनी क्योंकि फिर इस तरह से नहीं लगेगा, इस तरह से रखना है इसको, ठीक है। इसको हम यूज़ करने वाले हैं स्कोप के लिए, यानी कि स्कोप ऑन करने के लिए, और ये जो है ना ये लगेगा कुछ इस तरह से, क्योंकि आपको होता है कि ये चीज़ बाहर रखनी है। तो इसको हम यूज़ करने वाले हैं फायर के लिए, ठीक है, यानी कि जब हम ये बटन दबाएंगे तो फायर होगा और जब ये दूसरे वाला बटन दबाएंगे तो उससे जो है ना वो स्कोप ऑन होगी। तो उसके लिए आपने क्या करना है कि जब आप जो ना बाय डिफ़ॉल्ट गेम खेल रहे होते हैं तो आपका ये फायर बटन तकरीबन यहाँ पे होता है और ये जो स्कोप होती है ये आपकी तकरीबन यहाँ पे होती है, ठीक है। तो आपने करना क्या है कि एक को उठा के यहाँ पे ले जाना है ताकि ये जो ट्रिगर का ये वाला हिस्सा है ना, ये इसके नीचे ये रबर सी जो बनी हुई है, ठीक है, आई थिंक फोकस कर जाएगा, ठीक है, ये जो अंदर वाली साइड पे ये अंदर जो ना बनी हुई है ना रबर सी, इसको आपने इस जगह पे लेके आना, यानी कि ये चीज़ जहाँ पे प्रेस होगी ना वहाँ पे आपको अपने फायर के बटन को लेके आना। आपके मोबाइल की शेप थोड़ी सी ऊपर नीचे हो सकती है, ठीक है। सो मैं सिंपल ये इस ट्रिगर को इस तरह से ऊपर से प्रेस करता हूँ यहाँ पर रख के, ये ट्रिगर, ठीक है। सो अभी जो ना वो मेरा फायर का बटन जो है ना, सॉरी ये पावर बटन दब गया, फायर का बटन थोड़ा सा नीचे है, ठीक है। तो आपने क्या करना है, इसको थोड़ा सा इस तरह से ऊपर करें और फायर के बटन को थोड़ा सा और ऊपर ले जाएं, इस तरह से उठा के, ये ज़्यादा ऊपर चला गया शायद, यहाँ तक रख लेते हैं और ये बिल्कुल परफेक्ट। आप देख सकते हैं फायर का बटन इसके नीचे बिल्कुल सिंपल से छुप गया। तो ट्रिगर भी लग चुका है। आपने करना क्या है कि मोबाइल की बैक साइड पे आना है और इसके पीछे ये क्लिप सा बना हुआ है, ठीक है, आपने इस क्लिप को यहाँ से पकड़ना है और इस तरह से नीचे करके इसको टाइट कर देना है, ठीक है। इससे इसकी ग्रिप जो है ना वो मजबूत हो जाएगी और ये यानी कि हिलेगा नहीं अपनी जगह से। इसी तरह से हमने दूसरा जो ट्रिगर है वो भी यहाँ पे ले आना है और स्कोप वाला ये जो ऑप्शन है ना, स्कोप को उठा के हमने तकरीबन यहाँ पे ले जाना है जहाँ पे ये बटन आ जाए, ठीक है। तो आई थिंक यहाँ तक आएगा ये। तो यहाँ पे हम अपने इस ट्रिगर को लगा लेते हैं कुछ इस तरह से, यहाँ से आपने हल्का सा दबाना होता है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ से ये लग गया, ठीक है। आप देख सकते हैं स्कोप वाला ऑप्शन भी नीचे छुप गया है और जो दूसरा जो ना फायर वाला वो भी पीछे छुप गया, ठीक है। तो बैक साइड से आपने इसको भी इस तरह से नीचे कर देना, ये जो पीछे क्लिप सा बना हुआ है, इससे इसकी ग्रिप मजबूत हो जाएगी। तो ये बैक साइड से मोबाइल कुछ इस तरह से लगेगा और फ्रंट साइड से कुछ इस तरह से लगेगा। अब आपने करना क्या है, इसको सेव कर देना है, सेटिंग जो हमने की है और उसके बाद एग्जिट कर देना है, ठीक है। यहाँ से हम बैक कर लेते हैं और मैं अब आपको जो है गेम स्टार्ट करके बताता हूँ, मैं आपको बताता हूँ कि ये किस तरह से काम करते हैं, ठीक है। तो ये हमारा ये वाला जो हिस्सा है, ये वाला यानी कि ट्रिगर जो हमने स्कोप के लिए रखा है और ये वाला हमने रखा फायर के लिए, ठीक है। सो अभी आपको यूज़ करके बता देते हैं। सो मेरी जो गेम है यहाँ तक स्टार्ट हो चुकी है, ठीक है। तो फिलहाल मैं आपको जो मुक्का मार के बताता हूँ, क्योंकि हमारा जो फायर वाला बटन है वो मुक्के के नीचे है, यानी कि वहीं पे मुक्के वाला ऑप्शन भी है, ठीक है। सो मैं अभी देखें इसको हल्का सा प्रेस करता हूँ इधर से और ये जो हमारा करैक्टर है वो जो है वो मुक्का मारता है। तो अभी फ़िलहाल हमारे पास वेपन नहीं है। जब हम जो गेम स्टार्ट करते हैं हमारे पास गन वगैरह आती है, फिर मैं आपको बताता हूँ कि किस तरह से जो है वो काम करता है, ठीक है, यानी कि गन किस तरह से काम करती है, ताकि आपको स्कोप का भी आइडिया हो सके।
सो दोस्तों, अगर आप जो है वो चीप क्वालिटी में यानी कि इतने ज़्यादा यानी कि पैसे भी नहीं आपके पास और आप जो है पबजी के एक्सपीरियंस को बढ़ाना चाहते हैं, तो आपके लिए ये जो ट्रिगर है बहुत ही ज़बरदस्त है। अगर आप जो प्रोफेशनल में जाते हैं यानी कि उस वहाँ तो काफ़ी ज़्यादा जो है पैसों वाले जो है ट्रिगर्स आ जाते हैं, यानी कि आपको हज़ार जो है और 1500 2000 यानी कि काफ़ी महंगे ट्रिगर्स जो है मौजूद हैं, ठीक है। तो अगर आप सस्ती क्वालिटी में यानी कि बिल्कुल जो है चीप क्वालिटी में अगर आपको ट्रिगर चाहिए तो ये ट्रिगर आपके लिए बहुत ज़्यादा कमाल हो सकते हैं और इनका एक्सपीरियंस जो है आप काफ़ी मज़ा ले सकते हैं इनका, यानी कि ठीक है। सो लिंक इनकी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहाँ से आप इसको जो है बाय भी कर सकते हैं और गिव अवे का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहाँ पे जाके आप इसको जो है ना वो जीत सकते हैं बिल्कुल मुफ्त में, ठीक है। तो एक लकी विनर को जो है ना फ्री में मिल जाएगा और उसके घर तक डिलीवर कर दिया जाएगा। तो जो ना वो गिव अवे का तरीकाकार मैं आपको अभी जो ना वीडियो के लास्ट में बता देता हूँ। सो वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से कर लें। इसका थोड़ा सा वॉल्यूम बढ़ाता हूँ गेम का ताकि मज़ा हो रहा है। आई होप कि यहाँ पे हमें कोई गन मिल जाएगी ताकि मैं आपको जल्दी से चेक करके बता दूँ। बैग मिल गया। जी हमें यहाँ पे गन मिल चुकी है, ठीक है। सो अभी मैं आपको चेक करवा देता हूँ। ये देखें, ये वाला हमारा बटन था फायर बटन, इससे होता फायर, ठीक है। और दूसरा हमारा जो बटन था वो था स्कोप का। जैसे मैं वो दबाता हूँ हमारी जो गन है वो जूम मोड में आ जाती है, यानी कि अगर आपने इस पर स्कोप लगाई होगी तो वो भी ऑन हो जाएगी, या जो भी आपने किया होगा वो आपके सामने ही है। सब मैं आपको थोड़ा सा और खेल के बताता हूँ, अगर हमें कोई और गन मिलती है तो वो भी चेक करवा देता हूँ। और एक मेन चीज़, आपको इस चैनल पर जो है पबजी के हवाले से बहुत ज़्यादा वीडियो मिलने वाली है। अगर आप पबजी लवर हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि यहाँ पे आपको बहुत मज़े के गेम प्ले और लाइव जो है वीडियोस मिला करेंगे और हम आपके साथ भी पबजी खेला करेंगे। तो अगर आप पबजी के प्लेयर हैं या आप जो है पबजी के लवर हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें, क्योंकि यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा मज़े की वीडियोज़ मिलने वाली हैं। सो अभी यहाँ पर किसी ने फायर किया था, अगर हमें मिल जाता था हम उसका जो है वो थोड़ा सा काम तमाम करते हैं या अपना करवा लेते हैं, देखते हैं क्या बनता है। मैं गन कोई और नहीं मिल रही। यहाँ पे कोई बंदा है, यहाँ पे कोई बंदा है, यहाँ गोरा। तो इस तरह से आप जो है अपने ट्रिगर्स को यूज़ ले सकते हैं, जिस तरह के मैंने जो है वहाँ पे। इससे आपको अपने जो फायर के रेट को, यानी कि आप यहाँ पे कोई और भी है गोरा, और इससे थोड़ा सा मेरे इंटरनेट जो है इशू कर रहा है। तो आप दोस्तों के सामने कुछ इस तरह से हम ट्रिगर्स को यूज़ कर सकते हैं और बिल्कुल आसानी से बहुत ज़्यादा किल कर सकते हैं। दोस्तों आई होप कि आपको ये ट्रिगर्स और वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद है। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक लाजमी से करें और जो ना गिव अवे के लिए जाने के लिए इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। सो गाइस, गिव अवे में एंटर होने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है। आप उसको अपने लैपटॉप या मोबाइल दोनों में कहीं से भी ओपन कर लेंगे तो आपके पास ये एक पोस्ट आएगी, जिसमें सबसे पहले आपको ट्रिगर्स की कुछ तस्वीरें वगैरह मिलती हैं कि ट्रिगर्स कुछ किस तरह से दिखते हैं। तो आपने वो देख लेनी है। आपने जो ना पेज को ऊपर करते जाना है, ठीक है। और सबसे नीचे जाके यहाँ पे लिखा आ रहा है टू एंटर टू गिव अवे कंप्लीट स्टेप, ठीक है। तो नीचे आप देख सकते हैं ये स्टेप है, ठीक है। 2 वेज टू एंटर। तो ये जो बॉक्स बना हुआ है, आपने यहाँ पे सबसे पहले लॉगिन करना अपने फेसबुक के साथ, ईमेल के साथ या किसी भी चीज़ के साथ आपने यहाँ पे लॉगिन कर लेना है, ठीक है। फर्स्ट कर मैं यहाँ पे फेसबुक के साथ लिंक कर देता हूँ इसे, और यहाँ पे सिंपल कंटिन्यू एज चौधरी जो ना यानी कि जो मेरी आईडी है वो ओपन हो गई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो ना मैट टूर के नाम से ये जो मेरी आईडी है वो लॉगिन हो चुकी है यहाँ पे। और अब मैं यहाँ पे एंटर कर सकता हूँ। एंटर करने के 2 तरीका करें, विजिट SKG TV ऑन यूट्यूब। तो सिंपल आपने यहाँ पे +1 के बटन पे क्लिक करना है और उसके बाद आपने विजिट SKG TV ऑन यूट्यूब के बटन पे क्लिक करना है और आपके सामने ये यूट्यूब में ये चैनल ओपन हो जाएगा। तो आपने करना क्या है, यहाँ पे आपके पास सब्सक्राइब का बटन आ रहा होगा। फिलहाल ये मेरा खुद का ही चैनल है, इसलिए जो है ना वो यहाँ पे सब्सक्राइब का बटन नहीं आ रहा, लेकिन आपने जो है ना सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करना है और उसके बाद आपने वापस आना है। वापस आके आपने नीचे जो है ना यहाँ पे आप देखेंगे जब आप सब्सक्राइब करेंगे तो यहाँ पे टिक का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है।
उसके बाद दूसरा जो है ना वो एंट्री बहुत मज़े की एंट्री है, यहाँ पे विजिट दिस पेज टू एंटर, ठीक है। आपने यहाँ पे क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद कर देंगे क्लिक हेयर, तो आपके सामने यही पोस्ट जो है ओपन हो जाएगी, ये जो अभी हमने ओपन की हुई है ना। आपने इसको सिर्फ मुकम्मल विजिट करना है, यानी कि ऊपर से लेके एंड तक आपने विजिट करना है। कुछ देर आपने इस जो है ना पेज पे रहना है, यानी कि आपने कोई 1-2 मिनट इस पेज पे स्पेंड करना है, ठीक है। जब आपका ये जो टाइम है वो पूरा हो जाए, उसके बाद आपने यहाँ से अपने ये जो पेज है उसको रीलोड करना, वापस आना है, ठीक है। और आगे यहाँ पे कंटिन्यू के बटन पर क्लिक कर देना। जब आप करेंगे तो यहाँ पे डन लिखा आ जाएगा और आपकी 2 एंट्रीज़ आप ऊपर दे सकते हैं। योर एंट्रीज़ में 2 एंट्रीज़ काउंट हो चुकी हैं। और नीचे वाली एंट्री का मज़ा ये है कि आप इसको डेली कर सकते हैं। एक चीज़ आपको बता दूं कि आपकी जितनी ज़्यादा एंट्रीज़ होंगी आपके उतने ज़्यादा चांसेस बढ़ते जाएंगे विन करने के। तो आप डेली इस पेज को विजिट कर सकते हैं हमारी वीडियो पे आके नीचे डिस्क्रिप्शन पे क्लिक करके। तो और आप जो ना वो डेली इस पे जो ना एक एंट्री ले सकते हैं। सिंपल आपने यहाँ पे आके क्लिक करना है, आपके सामने पेज आएगा, उसको 1-2 मिनट विजिट करना है, वापस आके कंटिन्यू के बटन पे क्लिक करना है। इसी तरह आप डेली यानी कि 17 दिन जो रह गए इस गिव अवे को ख़त्म होने के। 17 दिन के बाद मैं रिजल्ट अनाउंस कर दूंगा अपने इंस्टाग्राम पे। तो अगर आपने अभी तक मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया हुआ तो उसकी आईडी भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लें, जो भी विनर होगा उसकी जो अनाउंसमेंट है वो आपको इंस्टाग्राम पे मिल जाएगी। या किसी भी तरीके से आपको जो ना वो कमेंट का जो ना वो पिन कर दूंगा मैं इस वीडियो के नीचे, जो ना मैं कमेंट पिन कर दूंगा, जो भी विनर होगा फिर हम उससे रब्ता कर लेंगे। तो आपने करना क्या है, हमारे चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब करना है और इस वीडियो को लाजमी से जो ना वो लाइक करना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।